दुनिया में भी देखिए दोस्तों क्या विचित्र विचित्र चीज़ें होती रहती हैं। यह देखिए एक इंटरनेट पर वीडियो वायरल हो रहा है। शहर में लाखों पक्षी हैं और इन कारण लोगों का होगा बुरा हाल। जब लाखों पक्षी आए तो लोगों का बुरा हाल हुआ, क्योंकि एक बार टिड्डी दल भी आया था। टिड्डे नाम के कीड़े आए थे बहुत सारे। ऐसे ही ये पक्षी आए हैं। देखिए इंटरनेट पर वीडियो वायरल हो रहा है, कितने लाखों पक्षी आ गए हैं।